સુરત શહેરના ડિંડોલી વિસ્તારમાં ગૃહલક્ષ્મીનગરમાં સાડીની દુકાન ચલાવતા યુવક ઈશ્વર ગોસ્વામી ઉપર જાહેરમાં વડે રાકેશ પાટીલ નામના બુટલેગરે હુમલો કર્યાનો આક્ષેપ ડિંડોલીમાં દારૂનો અડ્ડો ચલાવનાર બુટલેગર રાકેશ પાટીલ અને તેના સાગરીતો દ્વારા જાન લેવા હુમલો કરાયો હાલમાં યુવક ઈશ્વર ગોસ્વામી હોસ્પિટલમાં સારવાર હેઠળ છે જેની હાલત ગંભીર છે જેને સત્યાવીસથી થી પણ વધુ ટાકા આવેલા છે અને પૂરો ચહેરાનો ભાગ ખરાબ થઈ ગયો છે માથાના ભાગે ગંભીર ઈજાઓ આવતા ત્યાં પણ ટાંકાઓ આવેલા છે આ સાથે યુવક ઈશ્વરની માતાએ કહ્યું કે અમારા ઉપર જાન લેવા હુમલો થયો અને અમારી જાન ઉપર ખતરો છે પોલીસ તરફથી કોઈ પણ પ્રકારની કાર્યવાહી થઈ નથી રહી અમને ઇન્સાફ જોઈએ આ પહેલા પણ બુટલેગર રાકેશ પાટિલ ફાયરિંગના ગુનાઓમાં સંડવાયેલો છે તેમ છતાં ડિંડોલી નવાગામ વિસ્તારમાં ખુલ્લેઆમ ફરી રહ્યો છે તેવા આક્ષેપો કર્યા બ્યુરો રિપોર્ટ ડેલી ઇન્ડિયા ટીવી સુરત बेबा बहन अशोक भाई गोस्वामी नवागाम गुरु लक्ष्मी नगर प्लाट नंबर एक सौ बीस मेरा लड़का दुकान चलाता है साड़ी की तो साड़ी की दुकान पे था और राकेश का फोन आया बोले ओखार पे आ जा फिर उसको बुलाया ओखार पे तो बोला कि मेरे साथ में दारू पी पहला उसका केस चालू था फायरिंग का तीन फायरिंग किया था जब हम लोग ने पटा दिया दो महीना हुआ पटाने के लिए ज़्यादा दिन नहीं हुआ जब से उसने हमला किया उसके ऊपर हम केस किया पर पुलिस वालों ने नहीं सुना पुलिस वाले बोलते हैं कि नहीं हम उतना ही केस लिखेंगे हमारा जितना लिखना है उतना राकेश दारू का अड्डा चलाता है, पर है? वो गुरक्ष्मी नगर में मोहल्ले में तो वो सभी को मारता भी है पर सब लोग डर जाते हैं उसको पुलिस ने बोला कि नहीं हम केस किया है अभी तो वो आए उसको पकड़ेगे हम लोग अभी तक नहीं पकड़ा उसको अभी राकेश का घूम रहा है अभी वो मोहल्ले में ही घूम रहा हो क्या आपको, आपको क्या बोलता है? मैं हमको धमकी देता है कि तुम हम मेरे ऊपर केस करेंगे तो हम तुमको मार डालेंगे लड़के को धमकी देता है ये, बना ये अभी कल का है चार बजे का क्या है? मैं हमको तो न्याय चाहिए लड़के को दोबारा हमारे ऊपर हमला हुआ घर के ऊपर कोई भी कोई भी इंसान को लगा तो उसके वो जिम्मेदारी रहेगा मेरा लड़के का सब परिवार का और था? कोई था? कोई था? कोई था? उसके साथ में दो तीन लड़के थे उनके वो हम जानते नहीं उसको कौन थे कार्रवाई नहीं करती है? नहीं अभी तक नहीं किया अभी तक पकड़ा भी नहीं वो लोग ने पुलिस वाले ने हम गए दो बार गए पुलिस स्टेशन में कमिश्नर साहब मिला ही नहीं हमको उसको तो हम न्याय चाहिए हमको ऐसा ही चाहिए पुलिस कमिश्नर साहब को बोलना हमारा सत्ताईस टाके चेहरे पे पूरा चेहरा खराब किया है उसने यानी माथे पे आठ टाके आए